Hello viewers, I am Jagannath and you are watching my channel Jagannath Technical Classes. So my dear student, today we will be discuss a new chapter of the mechanics, and that is the equilibrium of the forces. Okay, then come to the topic, that is what is equilibrium. Then come to the definition of the equilibrium. In a system of forces in which the resultant will be zero, then we can say the system will be in equilibrium condition. For a system of forces re jadi final effect or resultant ta zero hela, tahale ame sei system ko kaha koi pariba je sei system will be in equilibrium condition. Sei system ta equilibrium condition re achi. And the forces which participate in that system of the forces is known as the equilibrium of the forces. Then come to the definition. If the resultant of a number of forces acting on a particle is zero, the particle will be in equilibrium. And such a set of forces whose resultant is zero are called what? The equilibrium forces. Equilibrium forces kaun pai? Because of that forces, the system will be in equilibrium condition. Okay? Then come to the next point. In a system of forces, if there are no any unbalanced forces exist, then that system of forces is said to be in equilibrium condition. This is the other definition of the equilibrium. That is, if there are no any unbalanced forces, means suppose in a system of forces, and in that system the all the forces acting such a manner that if there are no any unbalanced forces exist, setre kichhi yadi unbalanced forces arise honuthwa, mane jaha bhi seti ame force applied karche sab jaga ko condition achanti na balance hei kithibe, to sei system of forces ko ame kahi paribha kon, the system will be in equilibrium condition. Okay, then come to the next. What is the equilibrium? Equilibrium is a force that brings the effect of the resultant into zero. जो force द्वारा whole system of resultant को हमें zero करी परिवा, सही force को हमें कहेवा कौन? ना equilibrium. तो ठीक है, example नहीं परिवा. Suppose उटे rigid body अच्छी, ऐसे कि जो force applied कराए ची, having a magnitude of 25 kN. ठीक अच्छी, तो एठी गुटे कोन हिची ना single forces acting करा हिची, तो हमें जानी चे ता single forces is also known as what, the resultant forces. ठीक अच्छी, तो ए हमें system of forces को हमको कौन कर रहा अच्छी, ना हमको equilibrium condition दे represent कर रहा अच्छी, and the system of forces where the resultant is zero, then we can say the system of forces will be in equilibrium condition. ठीक अच्छे, तो हमको कौन कर रहा है, रिजल्टेंट को जीरो कर रहा है, तो हमें रिजल्टेंट को केमती जीरो करबा, यदि गुटे फोर्स अप्लाई करबा सच ए मैनर दैट इट हैव द सेम मैग्नीट्यूड, सपोज 25 किलो न्यूटन, सेम मैग्नीट्यूड हैव द ऑपोजिट सेंसेस, तारो ऑपोजिट डायरेक्शन रे एक्ट करथबो, आउ कोन थिबो को ना कोलिनियर थिबो, मींस एक्टिंग ऑन ए स्ट्रेट लाइन, गोटे स्ट्रेट लाइन रे एक्ट करथिबे, देन व्हाट विल बी द एंगल बिटवीन द टू, दैट विल बी द 180 डिग्री. देन व्हाट इज द फाइनल इफेक्ट, इफ द टू फोर्सेस हैव द सेम मैग्नीट्यूड एक्टिंग ऑन ए सेम स्ट्रेट लाइन हैविंग ऑपोजिट सेंसेस, then what will be the resultant? Resultant will be the difference between the two forces. जो उटा के हमें explain करते ले previously chapter दे, जहाँ रख किसी doubt अच्छे, then please go to the my previous lecture video, then watch it. Okay? तो resultant कौन पाउते ले? Zero पाउते. ठीक अच्छे? तो आउ थरे कोई हो ची? जदि गुटे पॉइंट बा गुटे बॉडी रे दीटा फोर्सेस सपोज एक्टिंग कर छंती, सपोज पी एंड क्यू. ओके, आउ सेमन को भीतर केते एंगल इंक्लाइंड हबो, इंक्लिनेशन हबो 180 डिग्री. देन आमे पढ़ी थिले प्रीवियसली, जदि दीटा फोर्सेस एक्टिंग अलोंग ए सेम स्ट्रेट लाइन इन ऑपोजिट सेंसेस, देन व्हाट विल बी द रिजल्टेंट, रिजल्टेंट इक्वल टू पी माइनस क्यू. बट इन दैट एग्जांपल केस कोन हे परिवो, ये भी 25 किलो न्यूटन, ये भी 25 किलो न्यूटन, तो रिजल्टेंट कोन हेला, रिजल्टेंट इक्वल टू 25 माइनस 25, दैट इक्वल टू 0. ठीक अछि, तो एबे कोहो सिस्टम ऑफ फोर्सेस रे की थिला, ओनली 25 किलो न्यूटन थिला, तो हमें एठी सिस्टम ऑफ फोर्सेस को रिजल्टेंट को 0 करबा पई को फोर्स को अप्लाई करले, आउ गुटे फोर्स को अप्लाई करले, and
दैट फोर्सेस इज नोन एज व्हाट द इक्विलिब्रियम कौन भाई सही फोर्स अप्लाइड करबा जोगु ही ए सिस्टम ऑफ फोर्सेस टा कोन ही पारछि ना इक्विलिब्रियम कंडीशन को आसी पारछि ओके देन द 25 किलो न्यूटन फोर्सेस इज आल्सो नोन एज व्हाट द इक्विलिब्रियम फोर्सेस ठीक अछि एटा ओनली गोटे फोर्स दे दी एबे माने को दीटा फोर्सेस मु रिप्रेजेंट करू छी दीटा फोर्सेस मु रिप्रेजेंट कर छी सपोज सी दिस विल बी द पी एंड दिस विल बी द क्यू ठीक अछि तो एई सिस्टम ऑफ फोर्सेस को हमको कोन कर छी रिजल्टेंट को जीरो करबा छी तो केमति एबे रिजल्टेंट जीरो करबी तो फर्स्ट कोन करबी पी आउ क्यू रो गुडे निहाती भाव रे रिजल्टेंट बाहरिबो कोन पई कहिथिली को फर्स्ट फोर्स रे गोटे ही फोर्स दिला आउ से गोटे सिंगल फोर्स टा होची कोन तारा रिजल्टेंट फोर्सेस अगुरु जाने जाने छ त सिंगल फोर्सेस इज नोन एज व्हाट द रिजल्टेंट फोर्सेस तो एई सिस्टम ऑफ फोर्सेस रे केतता फोर्स अछि दीटा फोर्स अछि तो एठी भी कोन करबा आमे रिजल्टेंट बाहर करबा आउ हम जानि छ कोन द रिजल्टेंट विल बी द फाइनल इफेक्ट ऑफ दैट फोर्स पी एंड पी आउ क्यू रो फाइनल इफेक्ट आ होची कोन ना रिजल्टेंट फोर्सेस एंड दैट विल बी द आर फोर्स ठीक अछि एबे पी आउ क्यू को हमें कंसीडरेशन करबानी काहा को करबा ओनली आर को करबा दैट इज द रिजल्टेंट ऑफ द टू फोर्सेस पी एंड क्यू एबे देखो फर्स्ट कंडीशन रे जहा करथिला ताकु ही मु रिप्रेजेंट कर देली एठी भी रिजल्टेंट एठी भी गोटे फोर्स रिजल्टेंट थिला एबे को इक्विलिब्रियम हम यूज करबा कोठी यूज करबा तार ऑपोजिट सेंसेस रे निहाति भाबे हम यूज करबा ठीक अछि हैव द सेम मैग्नीट्यूड एज दैट ऑफ रिजल्टेंट रिजल्टेंट रो मैग्नीट्यूड जहा एठी हमें सेइटा ही कोन करबा अप्लाई करबा तो एबे को फाइनली हमें रिजल्टेंट कोन पाइबा रिजल्टेंट इज इक्वल टू द डिफरेंस ऑफ द टू फोर्स दैट इक्वल टू 0 ठीक अछि एबे एग्जांपल सेमति भी नै परबा 3 नंबर ऑफ फोर्सेस सपोज 3टा फोर्सेस अछि 3टा फोर्सेस अछि ठीक अछि सपोज ये हला पी क्यू एस एई तीनटा फोर्सेस रो भी गुटे रिजल्टेंट निहाति भाबरे बाहरबो जोठी भी से बाहर रिजल्टेंट बाहर आ हम कहन छे एई रिजल्टेंट इज द व्हाट द फाइनल इफेक्ट ऑफ द फोर्सेस पी क्यू एंड द एस तो हम एई सिस्टम ऑफ फोर्सेस को कोन करबा बे पूर्णी इक्विलिब्रियम कंडीशन को आनिबा इक्विलिब्रियम कंडीशन को आनिया पई हम कोन यूज करबा इक्विलिब्रियम यूज करबा आ इक्विलिब्रियम माने कोन इक्विलिब्रियम जस्ट ए फोर्स जे कि होल सिस्टम ऑफ फोर्सेस रो रिजल्टेंट को जीरो करछि ठीक अछि तो एबे जो हमें इक्विलिब्रियम टा प्रोवाइड करबा से कहार ऑपोजिट सेंसेस रे रखिबा आर रो ऑपोजिट सेंसेस रे रखिबा एठे पी क्यू आउ एस को आउ कंसीडरेशन दे आनिबा नाही ठीक अछि तो आर रो ऑपोजिट सेंसेस रे लगेबा सपोज येला आर आउ गोटे मन कर अछि सपोज याको मु देली या को भी दोची आर को पई सही मैग्नीट्यूड रो हमको भरिबार अछि आर आ ए भितरे कोऑर्डिनेट केते एंगल आसीबो अगेन 180 डिग्री आसीबो आउ ऑपोजिट सेंसेस रे एक्ट करछ तो मते को ए जो रिजल्टेंट रा मैग्नीट्यूड जा ए फोर्स जो इक्विलिब्रियम मारले तार में मैग्नीट्यूड सही तो अबे को फाइनल इफेक्ट रिजल्टेंट केते बारला रिजल्टेंट आल्सो इज ठीक अछि तो से सिंगल फोर्सेस हो कि मोर देन टू फोर्सेस हो तो जो गोटे फोर्स पाई आमे से जो होल सिस्टम ऑफ फोर्सेस रा रिजल्टेंट को जीरो को कन्वर्ट करि परिबा then that forces is known as what the equilibrium okay then come to the next point as a matter of fact the equilibrium is equal to the resultant force in magnitude but opposite in direction always remember that the equilibrium always act opposite to the direction of the resultant but have the same magnitude equilibrium ra quantity kaha sange saman rahibo resultant sange saman rahibo se gote force ithau di ta force ithau more than two forces bi heithau ta quantity sange same rahibo au direction ta kon rahibo opposite in direction tara opposite direction re equilibrium ta placed karibo kaha ra na resultant then today we are discuss what What are the equilibrium and equilibrium? In our next video program, we will be discuss the different principle of the equilibrium. So please do like, share, comment, and never forget to subscribe our channel for latest update. Keep watching. Thank you.